हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। आज आमे गोटे पोएम आरंभ करवा। से पोएमटार नाम है द सॉलिटरी रिपर। सॉलिटरी, व्हाट डू मीन बाय सॉलिटरी? सॉलिटरी मीन्स सिंगल और एलोन, एकुटिया। रिपर, व्हाट डू मीन बाय रिपर? वन हु रिप्स or cuts the corn is called the reaper. So the title is the solitary reaper. This poem has been composed by William Wordsworth. William Wordsworth is a lover of the nature. Lover of the nature, प्रकृति रो कवि, प्रकृति से भल पाती। And he the worshipper of the nature, the worshipper of the nature. Next, to him poetry is the continuous overflow of the powerful feelings that is arising from the emotions and that is recollected in tranquility. He wrote many poems about an ordinary man and an ordinary woman in the language of the ordinary people. तेणु से जो कविता गुड़िक लिखुंट प्रकृतिर कवि, एक्चुअली प्रकृति को से बहुत भल पाती, प्रकृति उपर आधारित। जमीती राधानाथ राय चिलिका लिखी खंडकाव्यटी को सेमती प्रकृति कवि बोली कहुए। देख आउ कौन कर इन दिस पिक्चर ना इन दिस पोएम, सॉरी, ही डेपिक्ट्स ए सॉलिटरी हाईलैंड लैस, अर्थात गोटे एकुटिया झील, माल अंचल गोटे एकुटिया झील विषय से एक कवितार वर्णना करिसेंती। एंड हर स्वीट सॉन्ग, तांकर जो मधुर गीतटी से बोलुची तापर वर्णना करचंती। एंड द इफेक्ट ऑफ द सॉन्ग, the everlasting effect of the song on the poet, that has been described here. The thing of beauty is joy for ever, अर्थात कौन ना सुंदर तृप्तिर अवसाद नहीं। The scenic view of a picturesque sight, scenic, scene रू आसला scenic, this is an adjective. scenic view, सारु चित्रमय दृश्य, अर्थात पिक्चर रू आसला पिक्चरेस्क, दिस इज एन एडजेक्टिव, पिक्चरेस्क साइट। जितेबले आमे कौन सी गोटे सुंदर जिनिस देखती, सुंदर छवि देखती बा कौन सी प्राकृतिक दृश्य देखी थांती, दैट रियली प्लीजेस आवर आईज, अर्थात आमे आखि को से खुशी देता, आम खुशी प्रदान करता है। तेणु द सेनिक व्यू ऑफ ए पिक्चरेस्क साइट इट प्लीजेस आवर माइंड। आमे जितेबाला कौन सुंदर जिनिस देखिकी थाउ सेतेबाला आमे अटिकी जाऊँ, कारण से सुंदर जिनिस तार सौंदर्य आमको विमुग्ध करता है। इट प्लीजेस अस, इट अम्यूजेस अस एंड इट डिलाइट्स अस। द हंटिंग मेलोडी ऑफ ए कुकू, कोइलीर राब। हंटिंग, व्हाट डू मीन्स बाय द प्लेस व्हिच इज विजिटेड बाय द कुकूस इन स्प्रिंग सीजन। जितेबाला आसे व्हेनेवर द स्प्रिंग एडवांसेस, the cuckoos come in large numbers and they begin to sing, अर्थात से गीत गाती। हंटिंग मेलोडियस एंड द स्वीट वॉइस ऑफ द कुकू, माने कोइलीर काकली कहती कौन तार राब, soothes our soul, अर्थात आमको soothe मीन्स प्लीजेस आवर सोल, आराम देता है बहुत। आम जिते डिस्टर्ब होता हूँ ना कहीं जिते कोकिलर राब को आम शुणु से आम विमुक्त हो जाता हूँ। देन ए सोलफुल टोन ऑफ ए सिंगर, आवेग, मनर आवेग, अर्थात जितेबाला मनर भावपूर्ण गीतटी ता मनर अंतर बाहर गीतटी सिंगर माने जे बोलुची, एम्यूजेस आवर हार्ट। जदि व्हेनेवर वी हियर द स्वीट सॉन्ग ऑफ ए सिंगर वी गेट्स डिलाइटेड, वी बिकम डिलाइटेड एंड वी गेट थ्रिल्ड, आम रोमांचित हो उठू। तेणु द मोमेंट वी टेक लीव ऑफ द साइट, जो कौन सुंदर जिनिस देखु था, सुंदर वस्तु देखु था, एवं जितेबाला व्हेनेवर
वी टेक लिव माने आम से जगार छाड़ी जाऊँ दे अकर टू अस रेकरिंगली से सुंदर जिनसटी जदि मनमुग्धकर होता है ताहले सबुबले आमर प्रतिध्वनित होता है आम हृदय प्रतिध्वनित होता है अर्थात से आमर सबुबले मने पड़ी था वी कैन हार्डली पार्ट विथ देम आम अलग करें से सबुबले चिरदाड़ी एभर लास्टिंग इट क्रिएट्स एभर लास्टिंग इफेक्ट ऑन अस एंड द वॉइस एंड द विजन वी हैव द वॉइस जो स्वर द वॉइस वी हियर एंड द विजन the things that we see really has an everlasting effect अर्थात चिरदिन पाई रहे आम मनरे रही है आम मनकर गोटे कौन सुंदर जगह को जाइथिबा तार प्राकृतिक दृश्य देखिक आम विमोहित हो पड़ते से चिरदिन पाई आम मनरे वी गेट इम्प्रिंटेड अर्थात एटा गोटे छाप होइके रही जाए थाए द ब्यूटीफुल साइट इज इम्प्रिंटेड इन आवर हार्ट और you can say we get imprinted in our heart. They continue to be perennial memory with us. अर्थात से बहुत दिन पर्यंत आम मेमोरी रे रही है आम तक वी कैन नॉट फॉरगेट दैट दे नेवर सीज टू बी मीन स्टॉप सेटा केबे सरी जाए नहीं रही जाए नहीं सेटा सब बेले आम प्रतिध्वनिता मन पड़ता है सुंदर जगह हो सुंदर वस्तु जेकोसी जिनस आम देखुता इट हैज एन एवरलास्टिंग इफेक्ट on us. Let us see next. Have you ever experienced तुम्हार केबे अभिज्ञता अच्छी कि देखी कि सच चार्मिंग ब्यूटी ए प्रकार मनमुग्धकर दृश्य सौंदर्य तुम्हें केबे देखी कि एंड म्यूजिक केबे तुम्हें शुणीच कि से प्रकार स्वीट म्यूजिक हैव यू एवर हर्ड द स्वीट म्यूजिक ऑफ एनीबडी एल्स यू मस्ट हैव वेल शुणी थाई पार लेट्स रीड द फॉलोइंग पोएम वर्तमान एक कविताटी को आम पढ़ा नोट हाउ द म्यूजिक ऑफ ए स्कॉटिश गर्ल जमी कहते इंडियन सेमती गोटे स्कॉटलैंड झीटी से कौन कर एक्सरसाइज एंड एवरलास्टिंग इम्पैक्ट ऑन द माइंड ऑफ द पोएट तार माने हला दिने वंस विलियम वर्ड्सवर्थ वाज वैंडरिंग ही वाज गोइंग ऑन ए विजिट टू द हाईलैंड ऑफ द स्कॉटलैंड दिने से कवि वाज वैंडरिंग द पोएट वाज वैंडरिंग इन ए वैकेंट मूड से माल अंचल को परिदर्शन जाइथांती कौन जेतेबेले से जाइछंती से माल अंचल देखिछंती गोटे झीटे एकुटिया झीटे एकुटिया अनमेरिड झीटे स्कॉटलैंड रो एक अनमेरिड झीटे से गीत बोलुची ता छड़ा कौन करुची ना शस्य काटुची शस्यटी काटुथिबा समय से कौन कर मधुर सुमधुर गीत बोलुची जेतबेले सेथिरे सेई सॉन्ग सुनिक हियरिंग द सॉन्ग हियरिंग द वॉइस ऑफ द सॉलिटरी रिपर द पोएट हैज बीन अट्रैक्टेड अर्थात कवि एठी विमुग्ध हो जाइछंती बाय हियरिंग द स्वीट वॉइस ऑफ द गर्ल हु वाज रिपिंग द कॉर्न अर्थात से जेतेबेले शस्य काटुची गीतटी बोलुची सेतेबेले कवि से बाट दे अतिक्रम करचंती अर्थात परिदर्शन से माल अंचल को जाइछंती माल अंचल झीटी अत्यंत सुमधुर गीत बोलुची कौन बोलते लेट अस डिस्कस द पोएम इज फर्स्ट स्टैंजा कवि कहते बिहोल्ड हर बिहोल्ड मीन्स सी हर क्या कहते ना तार को पासर्स बाय अर्थात जो माने से रास्ता दे अतिक्रम करुचंती कवि से कहते बिहोल्ड हर मीन्स सी हर सिंगल इन द फील्ड दैट मीन्स एकुटिया सिंगल मीन्स एलोन द गर्ल वाज एलोन इन द फील्ड देख माल अंचल झीटीए माल अंचल झीट को मैं देख योन सॉलिटरी हाईलैंड लेस योन मीन्स ओवर देयर हे देख गोटे माल अंचल झीटीए गीत बोलुची एवं रिपिंग एंड सिंगिंग बाय हरसेल्फ शस्य काटुची सी वाज डूइंग द वर्क एट ए टाइम कौन रिपिंग द कॉर्न एंड सिंगिंग ए सॉन्ग हे देख ताकर को पैसेंजर्स को कहते देख एक माल अंचल एकुटिया झीटे किपरि शस्य काटुची एवं गीतटी बोलुची द वॉइस ऑफ द गर्ल वाज रियली मेलोडियस वाज रियली स्वीट
It has attracted the poet. It has touched him and he has been thrilled. अर्थात से रोमांचित होई उठिचंती हियरिंग द मेलोडियस वॉइस और द स्वीट वॉइस ऑफ द सिंगल गर्ल. स्टॉप हियर और जेंटल पास तांको कहउचंती जे जो माने से बाट अतिक्रम करूचंती सेमान को भाई माने हो संगी माने रही जाओ. स्टॉप हियर, डोंट डिस्टर्ब द चाइल्ड. तुम्हें रही जाओ और जेंटल पास नहने पास स्लोली विदाउट मेकिंग एनी नॉइज. हे पथिक माने तुम्हें रही जाओ नहले तुम्हें एपरी भाव अतिक्रम कर जेपरी द गर्ल विल नॉट बी डिस्टर्ब. सो हियर द पोएट वांट्स द गर्ल नॉट टू बी डिस्टर्ब बाय एनीबडी एल्स. सो he appeals to the co-passengers not to disturb the girl who was reaping and singing by herself. अर्थात शस्यटी काटुची गीतटी बुलुची. गीतटी एते सुंदर थिला, एते सुमधुर थिला. से सुमधुर स्वर शुणिकी कवि विमोहित हो जाइछंती एवं कवि की बहुत बढ़िया लगी से जहाँ से ठिया होइछंती. तेणु ए पाराटी आम यहाँ शुणिले. द नेक्स्ट देख नेक्स्ट स्टांजा. दिस इज द स्टांजा नॉट पारा, दिस इज द स्टांजा. इन द फर्स्ट स्टांजा वी केम टू नो ऑल अबाउट इट. लेट अस सी व्हाट वाज द गर्ल डूइंग. कवि कहउचंती अलोन शी कट्स एंड बाइंड्स द कॉर्न. एलोन, शी इज एलोन. अर्थात से एकुटिया अछि. शी कट्स द कॉर्न एंड बाइंड्स द ग्रेन. ग्रेन में शस्य को एकुटिया काटुची एवं एकुटिया भी बंधाबंदी करिछि, बांधुची. आउ कौन करछि. एंड सिंग्स ए मेलानकोली स्ट्रेन. स्ट्रेन मीन्स सॉन्ग. गोटे एक सैड सॉन्ग. मेलानकोली स्ट्रेन अर्थ सैड सॉन्ग. दैट मीन्स द गर्ल वाज सिंगिंग ए सॉन्ग व्हिच वाज वेरी सैड, व्हिच वाज वेरी पैथेटिक, व्हिच वाज रियली सॉरोफुल. दुखदायक गीत. ओ लिसन. लिसन बोली क्या कहते एठी जे ट्राभलर्स मान को को पासर्स बाई को कहते अतिक्रम करुवा लोक मान कहते ओ लिसन. हे भाई मैंने टिके शुण. फॉर द भेल प्रोफाउंड. भेल इज द पोएटिक एक्सप्रेशन. तार प्रोज फॉर्म इज भेली. उपत्यका. द भेल इज प्रोफाउंड. द भेल इज डीप एंड प्रोफाउंड. इज ओभरफ्लोइंग विथ द साउंड. से माଳ अंचलटी उच्छुरित हो उठुला कौतरे ना ओभरफ्लोइंग विथ द साउंड ऑफ द गर्ल, ऑफ द साउंड ऑफ द सॉलिटरी रिपर. दैट मीन्स से माଳ अंचलटी प्रकम्पित हो उठुला सुमधुर स्वर रे. झीटीर सुमधुर स्वर रे माଳ अंचल कंपी उठुला. तेणु कवि एठी चाहिंचंती से झीटी को आउ डिस्टर्ब न करिबा पाई चाहिंचंती एवं निजे शुणुचंती. ता छड़ा अन्य मानकु चित्त तुमे शुण भाई टिके देख से झीटी से कौन करूची सेठी. लेट अस सी नेक्स्ट. नो नाइटेंगल डिड एवर चांट. नाइटेंगल है बुलबुल, गोटे पक्षी. चांट मीन्स सिंग. मोर वेलकम नोट्स टू वेरी बैंड्स. अर्थात जो नाइटेंगल जिते गोटे पक्षी सुमधुर गीत बोले द पोएट हैज हर्ड इट बिफोर. आगुरी शुणिचंती नले से एक्सप्रेस करि नथांते जे बुलबुल पक्षीर स्वरटी वेलकम ये चांट. बुलबुल जो स्वर रे जो सुमधुर स्वर रे गीत गाए. मोर वेलकम नोट्स टू वेरी बैंड्स. वेलकम नोट्स मीन्स दैट इज कॉल्ड प्लीजेस. दिस इज अ स्वीट सॉन्ग. दिस अ स्वीट सॉन्ग टू द वेरी बैंड्स. वेरी बैंड्स कहूँ टायर्ड ट्राभलर्स. अर्थात जेतेबेले मरुभूमि रे पथिक माने क्लांत हो पड़ी था. बैंड्स अर्थ है दल, वेरी है टायर्ड. टायर्ड बैंड्स ऑफ ट्राभलर्स. मरुभूमि रे चलुवा पथिक माने जेतेबेले क्लांत हो पड़ती सेतेबेले नाइटेंगल पक्षीर सुमधुर स्वर इट प्लीजेस देम. अर्थात तांको आनंद दे था. इन सम सैडी हंट. सैडी हंट कह जाए. दिस इज ए कूल प्लेस ऑफ द रेगुलर कमिंग. अर्थात यह गोटे कूल प्लेस, थंडालिया जगह. छोटिया छोटिया गुल्म जातीय उद्भिद बढ़ी थाए. सेठी जेतेबेले पथिक माने जाती से थंडालिया जगार बसिकी शुणती सुमधुर स्वर. कहार
the nightingale, the voice of the nightingale. By hearing the voice of the nightingale, they get pleased. अर्थात सेमाने कौन करती ना क्लांत दूर करते. They remove their tiredness, they remove their weariness. अर्थात सेमाने तांक मनरु विषाद को दूर करिथांती. एवं अरेबियन सैंड्स, अरेबियन डेजर्ट, एठी अर्थ है पथिक माने क्लांत हो पड़ुवा समय से मरुभूमि रे जो कूल प्लेसेस अच्छी दे सीट देयर, दे एंजॉय द स्वीट सॉन्ग ऑफ द नाइटिंगेल. नेक्स्ट, ए वॉइस सो थ्रिलिंग, द पोएट हैज हर्ड द स्वीट वॉइस ऑफ द बुलबुल ऑफ द नाइटिंगेल. बट नेक्स्ट टाइम the poet is hearing the sweet voice of the solitary reaper in the lofty mountain of the Scotland. Scotland रो माଳ अंचल झीटी जिते सुमधुर स्वर रे गीत बोलुचे, it was really sweet, it was really enchanting, it was really melodious and एते सुमधुर थिला. ए स्वीट वॉइस रे the sweet voice of the nightingale is getting faded. अर्थात the sweet voice of the girl really surpassing the sweet voice of the nightingale. तार सुमधुर स्वर एथिरे लुकायित हो जाउछि, एथिरे लिभि जाउछि. अर्थात ये सुमधुर स्वरटी कविंक मनरे आंदोलन सृष्टि करिछि. अर्थात ये it is going to create an everlasting effect on the poet. से कहते वॉइस सो थ्रिलिंग नेभर वाज हार्ड. ये प्रकार सुमधुर स्वर केबे शुणी नथिले कवि जे मु तो आगुरी एमिति सुमधुर स्वर केबे शुणी नाई. इन स्प्रिंग टाइम, दैट मीन्स व्हेन द स्प्रिंग एडवांसेस, जेतेबेले बसंतर आगमन हुए, फ्रॉम द कुकू बर्ड, कोइली माने गीत गाइबा आरंभ करि दै थांती. सेठी समस्ते कोइलीर राब को शुणी विमोहित होइथांती. ऑल गेट थ्रिल्ड बाय हियरिंग द सॉन्ग ऑफ द कुकू इन स्प्रिंग सीजन. किंतु कवि मध्य ए गीत को उपभोग करचंती आगु कहार द वॉइस ऑफ द कुकू बर्ड. किंतु द कुकू बर्ड से कवि कहउचंती जे वॉइस ऑफ द कुकू बर्ड इन स्प्रिंग सीजन, द स्वीट वॉइस of the cuckoo breaks the silence of the seas among the farthest hybrids. अर्थात जे स्कॉटलैंड उपकूल रे नॉर्थ अटलांटिक अंचल रे जो द्वीपपुंजटी अच्छी ग्रुप ऑफ आइलैंड्स, ए ग्रुप ऑफ आइलैंड्स थिबा समुद्रर नीरवता को भांगी दे था किए ना कुकुबार. इट ब्रेक्स द साइलेंस ऑफ द सीज, समुद्रर नीरवता को भग्न करिथाए किए ना कोइलीर संगीत. कोठी ना एमंग द फार्देस्ट हेब्रिड्स माने ग्रुप ऑफ आइलैंड्स इन द नॉर्थ अटलांटिक कोस्ट ऑफ द स्कॉटलैंड. तेणु जेतेबेले कोइलीर सुमधुर स्वर ए प्रकार समुद्रर नीरवता को भग्न करि दिए थाए, ताठारु मध्यर झीर स्वरटी अत्यंत सुमधुर. इट इज फार बेटर. अर्थात कोइलीर संगीत ठारू अत्यंत सुमधुर. नेक्स्ट सी, तेणु झीटी जिते गीत बोलुची कवि कहते विल नो वन टेल मी व्हाट सी सिंग्स. कहीं मते कहि परिबो कि से कौन गाउची, बिकॉज एटिर अर्थ the poet fails to understand the language of the solitary reaper. The language was really unknown to the poet, so he fails to understand the theme of the poet. अर्थात झीटी जो गीतटी गाउची तार मानेटा बुझी पार नांती, कारण एटा होची गोटे इट वाज ए लोकल लैंग्वेज ऑफ द स्कॉटलैंड. अर्थात माळ अंचल झीटीर तार जो लोकल लैंग्वेज अर्थात ता भाषा से जो संगीतटी गाउची कविता को बुझी पार कि प्रकार भाषा थिला एटी. सेठु से अनुमान करुचंती परहाप्स द प्लेंटिव नंबर्स फ्लो. प्लेंटिव नंबर्स मीन सैड सॉन्ग्स.
बोध हुए एक करुण गीत, एक दुखदायक गीत दैट वाज फ्लोइंग फॉर ओल्ड। आउ करुण गीत कहा उपर करुण गीत अनुमान करके कवि भावुचंती कौन सी पुराणा दुखदायक कहानी किंबा अनहैप्पी असुखीकर कहानी उपर आधारित फार ऑफ थिंग्स को दूर सुदूर बा बहुत दिन अति घटनार ये संगीत एंड बैटल्स लॉन्ग अर्थात कौन सी युद्धर कहानी हो पारि थाए जेहेतु कवि as the poet fails to understand the language so he imagines and she feels that it might be a sad song of the unhappy incidents, and it might be an old incident or it might be the story of the battles that happened long ago। बहुत दिन अटि युद्धर कहानी हो पारे कवि अनुमान करके चिंता करके कवि भावुंट आउ कौन भावुंट और इज इट सम मोर हम्बल आउ संगीतटी हो पारि थाए ये नीतिदिनिया घटना उपर आधारित अर्थात इट माइट बी द सॉन्ग ऑफ ऑर्डिनरी लाइफ ऑफ द डेली लाइफ मीन्स दैनंदिन जीवन उपर आधारित हो पारि थाए कहानीटी सॉन्ग ऑफ द एवरीडे लाइफ फेमिलियर मैटर ऑफ टुडे अर्थात कौन सी दैनंदिन घटना को नहीं बा परिचित दैनंदिन घटुवा परिचित घटना उपरे आधारित सम नेचुरल सरो कौन सी प्राकृतिक विपर्य प्राकृतिक दुखर कहानी हो पारि थाए लॉस और पेन किसी झीटी हजई दे थाए कि कौन सी जंत्रणार अनुभूति दिस वाज द सॉन्ग दैट हैज बीन एंड मे बी अगेन कौन सी अतीतर घटना हो पारि थाए किंबा कौन सी दैनंदिन घटना उपर आधारित हो पारि थाए किंतु द सॉन्ग वाज रियली sorrowful, the song was really sad, but the voice of the solitary reaper was sweet। तेणु तार सुमधुर स्वर कवि जानी पारुछंती यह एक अतीत घटना उपर आधारित हो पारि थाए किबा दैनंदिन व्यक्तिगत घटनावली को नहीं हो पारि थाए किंबा कौन सी हजि जाइथिबा लॉस क्षति बा जंत्रणार एटा मध्य अनुभूति हो पारि थाए ये प्रकार को किंबा आग को घटबार किछि दुखद घटना घटबार अच्छी जे से झीटीर जीवन ता उपर मध्य आधारित हो पारि थाए। लेट अस सी नेक्स्ट व्हाट एवर द थीम मे बी घटनाटा जहाँ होना कहीं विषय वस्तु जहाँ होना कहीं द मेडन सैंग मेडन मीन्स हियर द लास्ट तो दुईटा शब्द झीटी वर्णित होती दुईटा टू वर्ड्स हैव बीन एक्सप्रेस्ड इन दिस पोएम द फर्स्ट इज द लास्ट मीन्स द सॉलिटरी रिपर एंड द मेडन मीन्स द सॉलिटरी रिपर आज इफ योर सॉन्ग कुड हैव नो एंडिंग झीटी गीत गाउची जेमिति तार देयर इज नो एंडिंग अर्थात से गीतर आउ समाप्ति नहीं जे झीटी कंटिन्यूअसली दैट शी वाज सिंगिंग द सॉन्ग देयर वाज नो एंड टू हर सॉन्ग अर्थात झीटीर संगीत रे कौन सी परिसमाप्ति नहीं तांको जना पड़ुछि कवि को आई सॉ हर सिंगिंग एट हर वर्क दैट मीन्स शी वाज डूइंग द वर्क एंड एट द सेम टाइम शी वाज सिंगिंग द सॉन्ग काम करुवा अवस्था गीतटी को बोली एंड ओवर द साइकिल बेंडिंग द साइकिल माने एन इंस्ट्रूमेंट विथ द हेल्प ऑफ व्हिच इज कट द कट अर्थात दा ताको ओडिया रे कुआ जाए दा गोटे दाटे धरी दाटा हूँ चित्रकमिति बंकुली टाइप्र तेणु ताकू धरिकी से ता उपरे नई पड़ी शस्य काटुची शस्य काटुवा समय से गीतटी बोलुछि कविता को उपभोग करुचंती से परिस्थिति पिक्चरस्क साइट द पोएट वाज एंजॉयिंग द पिक्चरस्क साइट and which is creating an everlasting effect on the poet's mind and over the cycle bending that is धरिकी शस्य काटुची आउ कौन करुची कवि कहते आई लिसेंड मुझे शुणिली मोशनलेस स्थिर होकर रही गति कन विदाउट मेकिंग एनी नॉइज द पोएट स्टेड देयर एंड लिसन्ड द सॉन्ग ऑफ द सॉलिटरी रिपर बट द पोएट डिड नॉट मूव भूलिले नहीं स्थिर भाव में शुणुंट स्टिल निश्चल भाव में शुणुंट
He was listening the song silently, and as I mounted up the hill, संगीतर तो परिसमाप्ति घटबार ना कवि अनुभव करुँच एवं जितेबाला से माउंटेड अफ द हिल अर्थात आहरी टिके दूर को पर्वत उपर को चढ़ी जा उपत्यका उपर को चढ़ी जा द म्यूजिक इन माई हार्ट आई बोर, जो सुमधुर स्वर दैट वाज इन माई हार्ट और दैट क्रिएटेड एन एवरलास्टिंग इफेक्ट ऑन मी, इट वाज रियली इम्प्रिंटेड एंड सेटा मो हृदय सेटा गोटे प्रतिछवि होगी रही जाइए, अर्थात लॉन्ग आफ्टर इट वाज हार्ड नो मोर, किंतु तापर बहुत दिन है ये भाषार संगीत सी शुणी पारि नहांती। अर्थात सेठी द पोएट हाज डिस्क्राइब्ड ब्यूटिफुली दिस पोएम एंड द सॉलिटरी रीपर सॉन्ग एंड द इफेक्ट ऑफ द song, and the effect of the song has created an everlasting effect on him, अर्थात तार प्रभाव पड़ी केमिति कवि ऊपर। द पोएट has described this poem beautifully and he has described the solitary reaper and her sad song and the effect of the song which the poet bore in his heart. Okay.